हीट ले रहा है अपने आप, सीख लो। हीट लेने के बाद क्या करेगा, यहाँ पे एग्जिट करेगा, यहाँ पे ओके का बटन आएगा, थोड़ा फिलामेंट यहाँ से निकलेगा। देख अभी ये हीट ले रहा है, अभी हीट कंप्लीट हो गया है ना। जब ये चालू रहता है तो इसके अंदर हाथ नहीं डालना है, डालना है नहीं डालना है। फिर ये हीट हो गया कंप्लीट, इतना उसका जो भी बचा हुआ पार्ट है वो है। अभी हम यहाँ पे क्या करेंगे, मैनुअल में जाएंगे वापस, बिल्ड करेंगे। इसमें ऑलरेडी हमारे पास है, नाम दिए भी होंगे कोई भी एक। सेटअप तो है, बच्चों को प्रिंट करा है। ये हमने यहाँ पे एक बना हुआ है, हो गया। अभी इसको हम देंगे, अभी यहाँ पे टाइम लोड करेगा अपने आप, वो एडजस्टमेंट लेगा। ये जो प्लेट होती है वो अपने आप एडजस्ट होती है। एडजस्ट होने के बाद क्या है कि फिलामेंट वहाँ से देख निकलना चालू हो गया है, थोड़ा थोड़ा। फिलामेंट एकदम ये होता है वायर के जैसे, पर वो मिल्क होके अपने आप शेप चेंज कर देता है। यहाँ पे अभी भी टाइम टेम्परेचर ले रहा है, कितना टेम्परेचर तक जाएगा। इसके बाद अपने आप प्रिंट चालू कर देगा। ये रफ निकल गए हैं।